নজর রাখবো পরবর্তী সংবাদে নির্বাচনকে সুষ্ঠুভাবে সম্পন্ন করতে পূর্ব ত্রিপুরা লোকসভা আসনে ইতিমধ্যে পুলিশের পক্ষ থেকে স্পেশাল নজরদারি চলছে তার সঙ্গে আজকে কয়লা শহরে অনুষ্ঠিত হলো বৈঠক পূর্ব আসনে যাবতীয় প্রস্তুতি চূড়ান্ত আজকে প্রশাসনের পক্ষ থেকে সাংবাদিক বৈঠকে তুলে ধরলেন সেই বিষয়ে কয়লা শহর বাড়ি পুলিশ লাইনের পক্ষ থেকে পুলিশ অফিসার কান্তা জাহাঙ্গীর এবং অতিরিক্ত পুলিশ সুপার ডি ডাল উপস্থিত ছিলেন তার সঙ্গে পুলিশ আধিকারিক থেকে শুরু করে অন্যান্যরা ভোট জনজাতি সংরক্ষিত আসনে যাতে পরিবেশ পরিস্থিতি সুষ্ঠু এবং স্বাভাবিক থাকে তার আজকে উচ্চ পদস্থ পুলিশের উচ্চ পদস্থ আধিকারিকদের এই বিশেষ বৈঠক কি বক্তব্য উঠে এসেছে কান্তা জাহাঙ্গীর কি জানিয়েছেন আজকের বৈঠক সম্পর্কে শুনুন স্টেশন और एज पर डिप्लॉयमेंट प्लान हम 93 थ्री सेक्शन सीएपीएफ को वहाँ पे डिप्लॉय करेंगे हर पोलिंग स्टेशन पे हाफ सेक्शन सीएपीएफ या सी रहेगा एज पर प्लान और उसमें से हमारे पास में अभी तक पांच कंपनी आ चुकी हैं इनफैक्ट हमारे पास में तीन कंपनी और आ चुकी हैं और आज के दिन में हमारे पास में दस कंपनियां हो जाएंगी दे आर ऑन द वे और इन सबका हम डिप्लॉयमेंट हम लोग कर देंगे जैसे ही आ जाएगी हम सब लोग कंपनी कमांडर्स के साथ में पुलिस सेक्टर ऑफिसर्स के साथ में भी एक मीटिंग हम लोग लेंगे अभी इसके अलावा हमारे पास में 450 फिफ्टी टीएसआर भी है और टीएसआर और भी आएगा हमारा 20 नाकाज जो है वो इफेक्टिव है और ट्वेंटी फोर इंटू फंक्शनल है 26 पुलिस सेक्टर ऑफिसर हमने आइडेंटिफाई किए हैं और हर पीएस में इलेक्शन वाले दिन 24 पीएस मोबाइल जो है हर पीएस में चार मोबाइल जो है वो राउंड द क्लॉक मार्च करेगा वहीकुलर उसमें रहेगा इसके अलावा हमारा कंटिन्यूअस फ्लैग मार्चेज एरिया डोमिनेशन ये हमारा चल रहा है इस बार हमने ट्राई किया है हमने टी क्लस्टर्स हमने आइडेंटिफाई किए हैं और उसमें भी हमने क्लस्टर ग्रिड बनाने की कोशिश की है ताकि सिविल सेक्टर ऑफिसर पुलिस सेक्टर ऑफिसर सीएपीएफ का जो इंचार्ज है क्लस्टर इंचार्ज है ये चारों अपनी फोर्स के साथ में एक साथ मूव कर सके और रिस्पॉन्स टाइम बहुत कम हो ताकि कोई भी अगर प्रॉब्लम होता है तो ज्यादा फोर्स के साथ तुरंत ही उसको रिस्पॉन्स किया जाता है तो ये क्लस्टर्ड रीड हम लोगों ने बनाया है उस क्लस्टर्ड रीड का मैपिंग करेंगे और कल और परसों दो दिन उसका ड्राइव रंग भी करेंगे ताकि अगर उसमें हमारे सामने कोई इश्यू अगर आता है तो उसको हम तुरंत ही रिजॉल्व कर सकें और इन सबको तो हम वायरलेस सेट के थ्रू भी उसको मॉनिटर करेंगे कि अगर फोन नहीं लगता है वैसे तो हमारे यहाँ पे कोई शेडो एरिया नहीं है फिर भी वायरलेस सेट के थ्रू हम इसको करने की कोशिश करेंगे আপনারা শুনলেন পরিস্থিতির ব্যাপারে বিশেষ করে পুলিশের বক্তব্য এবং কামরি পুলিশ লাইনে অনুষ্ঠিত সাংবাদিক বৈঠকে পুলিশ সুপার কান্তা জাহাঙ্গীর যেটা বললেন যে যথোপযুক্ত পরিমাণে পুলিশ পর্যাপ্ত পরিমাণে রয়েছে বারোটি নাকা পয়েন্ট সেখানে সক্রিয়ভাবে কাজ করছে রাজ্য পুলিশ এবং ছাব্বিশটি রয়েছে সেখানে পুলিশ সেক্টর ছাব্বিশটি রয়েছে চারশো জন টিএসআর জওয়ান রয়েছেন অর্থাৎ সব দিক থেকে দাঁড়িয়ে পূর্ব ত্রিপুরা লোকসভা আসনকে কখনো কোনোভাবেই হালকা নেওয়া হচ্ছে না এই ভোটকে সামনে রেখে আইন শৃঙ্খলা এবং নিরাপত্তার ক্ষেত্রে যেমনটা জানালেন পুলিশ সুপার ছোট বিরতির পর ফিরবো সঙ্গে থাকুন